दर्पण में मुख और संसार में सुख दिखता है पर होता नहीं। संसार में सुख दिखता है कि बहुत है पर है नहीं, वो कुछ टाइम बाद चेंज हो जाएगा। तो यहाँ एक्सपेक्ट ही मत करना कि कोई आपको परमानेंट कोई पुड़िया में बांध के प्रोडक्ट दे देगा और कह देगा लो अब आपके जीवन में कोई दुख नहीं आने वाला है। यहाँ दुख मिलेंगे ही मिलेंगे। यहाँ आप चाह नहीं सकते कि दुख वाले में सुख मिल जाए। आएगा जाएगा, आएगा जाएगा, ये सिस्टम चलता रहेगा।